ये लीजिए, अभी दुकान चलेगा ना सर जी, खुशी आप इनके गलत काम के लिए पर्याप्त नहीं किया, कानून थोड़ा मजाक करोगे, 2500 जुर्माना हो गया आपको ऊपर चालान 550 रुपये। आप बाहर हो, आप लोग को नहीं पता, किसको पता जो जुर्म करता है किसकी है ये शॉप? वो तो हो गया आपका माल। आओ ये आप लोग कितनी देर हो? मैं आगे से दो माल चार लिंकस, 3 ग्रा वाटर, 1 जौहर, 1 बिग जार बड़ा, 3 बनफ्शा, 3 तुलसिया, 3 खजूरी, 1 आशमीताशे, 1 टचग्रीन बचत पैक, 1 साथी छाट, 1 जोश, 3 तुलसीकोल सिरप, 3 गैस्ट्रोफिल सिरप, 6 विक्स, 3 डिटॉल। आइटम कितने हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 हो गया आपका माल। आओ ये आप लोग कितनी देर हो? मैं आगे से दो माल चार लिंकस, 3 ग्रा वाटर, 1 जौहर, 1 बिग जार बड़ा, 3 बनफ्शा, 3 तुलसिया, 3 खजूरी, 1 आशमीताशे, 1 टचग्रीन बचत पैक, 1 साथी छाट, 1 जोश, 3 तुलसीकोल सिरप, 3 गैस्ट्रोफिल सिरप, 6 विक्स, 3 डिटॉल। आइटम कितने हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 वही मेरा शुरू कर लो, क्या हो गया सर? एक सेकंड बस। देर हो रही है, 8:15 बज जाए। अजी बाबा, जल्दी आना। मेरे पीछे वाला नमाजी मुझे इजाजत नहीं दे रहा था।